हम इंसानों की दुनिया से दूर किसी कोने में एक ऐसी दुनिया भी है जहाँ सिर्फ और सिर्फ कुदरत का ही राज चलता है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दुनिया के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट अमेज़न जंगल के बारे में। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिसकी इंसान कभी कल्पना भी नहीं कर सकता। अमेज़न जंगल अपने अंदर कई ऐसे राज छिपा रखे हैं जिसके बारे में आज तक साइंटिस्ट भी नहीं जान पाए। ये जंगल इतना घना है कि इसके कई इलाकों में आज तक सूरज की रोशनी भी नहीं जा पाई और इस जंगल में पाए जाने वाले मच्छर इतने खतरनाक है कि इसके एक बार ही काटने से इंसान खतरनाक बीमारियों का शिकार हो सकता है। और दुनिया की सबसे रेयर डॉल्फिन जो कि पिंक डॉल्फिन है वो भी अमेज़न जंगल में ही पाई जाती है। ये डॉल्फिन देखने में तो बहुत क्यूट लगती है लेकिन ये बहुत खतरनाक होती है जो कि कई बार इंसानों पे हमला करते हुए भी पाई गई है। साथ ही ऐसा भी कहा जाता है आज से करोड़ों साल पहले दुनिया का सबसे बड़ा सांप टाइटैनोबोआ आज भी इस जंगल में रहता है। वैसे आपको क्या लगता है आज भी टाइटैनोबोआ इस जंगल में है या नहीं? कमेंट में जरूर बताना।